हेलो एवरीवन, विंदास रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं कोई ऐसी दाल सब्जी वगैरह कुछ नहीं बनाऊंगी। आज मैं बच्चों के लिए कुछ स्पेशल कुछ खास बनाऊंगी। तो उसके लिए जैसे सर्दियों के मौसम में बच्चों को जो है खांसी वगैरह कफ वगैरह हो जाता है, जुकाम हो जाता है, तो उससे रिलेटेड आज कुछ मैं बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने तुलसी ले ली है और काली मिर्च ली है, शहद लिया है, अदरक लिया है और ये कच्ची हल्दी ली है जो मार्केट से मंडी में आराम से मिल जाती है। बच्चों दवाई से नहीं ठीक होते थे, तो मैंने घर आते ही जो है दवाई बना ली। ये मैं दोबारा बना रही हूँ। एक बार मैं बच्चों को दे दवाई, तो उसके बाद फिर जो मैंने रिजल्ट पाया इसका, कितना अच्छा रिजल्ट आया है। बच्चों को खांसी जो है बिल्कुल नहीं हो रहा है इससे। ये जो है हल्दी कद्दूकस करनी है, आराम से मिल जाती है। इसको भी आपने ऐसे कद्दूकस कर लेना है बारीक तरफ से। जिनके लिए छोटे बच्चे हैं उनके लिए तो बहुत लाभदायक है दवा। इसको ऐसे कद्दूकस करना है। होती है, इसको ऐसे निचोड़ना है। यहाँ मैंने तुलसी भी जो है ऐसे मिक्सर में ग्राइंड करके इसका जो है रस निकालना है। इसका भी इसका ये इजीली निकल जाएगी। आप छोटा ले सकते हो, आप ऐसे पीस कर इसका जो है रस निकाल सकते हो।
फ़ायदा ज़रूर होगा, तो ये बच्चों को पिलाइए। इससे बच्चों के खांसी, जुकाम, नज़ला सब कुछ दूर हो जाएगा। तो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। थैंक यू।